हेलो गाइस। और आज आज की इस वीडियो में मैं अ टेल ऑफ टू बर्ड्स चैप्टर का पार्ट 2 बनाने जा रहा हूँ, जिसमें कि हम कहाँ पर थे। हम यहाँ पर थे। Soon he came back. He came to a clearing which looked like an ashram. जल्द ही वो एक क्लियरिंग पर पहुंचा जो कि एक आश्रम की तरह दिख रही थी। It was the ऋषि's आश्रम. वह ऋषि का आश्रम था। The king tied his horse to a tree and sat down in its shade. और वो ऋषि का आश्रम था। किंग ने अपने घोड़े को बांधा एक पेड़ से और उसी पेड़ की छांव में बैठ गया। Suddenly he heard a gentle voice announce, "Welcome to the ashram. Sir, please go inside and rest. The rishi will be back soon. There's some cold water in the pot. You please make yourself comfortable." तो उसने तुरंत अचानक से एक जेंटल सी वॉइस सुनी जो कि कह रही थी, "Welcome to the ashram. Sir, please go inside and rest. The rishi will be back soon. There's some cold water in the pot. Please make yourself comfortable." तो वो कह रहा था कि वेलकम टू द आश्रम, आपका आश्रम में स्वागत है, कृपया आप अंदर जाएं और ऋषि जल्दी ही लौटेंगे। वहाँ उस मटके में थोड़ा सा ठंडा पानी है, कृपया आप अपने आप को कंफर्टेबल महसूस कीजिए। आप The king looked up and saw a big brown bird in the tree. किंग ने ऊपर देखा और फिर उसने एक बड़ी ब्राउन कलर की बर्ड देखी वहाँ पेड़ पे। तो he was amazed. वो आश्चर्यचकित रह गया। This one looks like the other birds outside the cave, he said to himself loudly. तो उसने अपने आप से जोर से कहा कि ये वाली तो उस केव के बाहर वाली जैसी दिख रही है। उसने अपने आप से बहुत जोर से बोला, मतलब बोल के बातें नहीं करते हम अपने आप से वैसे। You are right, sir, answered the bird. He is my brother, but he has made friends with robbers. तो उसने कहा You are right, sir. बर्ड ने कहा, आंसर किया उसकी बात से, तो वो मेरा भाई है जिसने कि चोरों के साथ दोस्ती कर ली है। वो अब he now talks as they do. He doesn't talk to me anymore. Just then ऋषि entered the ashram. तो उसने कहा वो चोरों की तरह बातें करता है, अब वो मेरे से बातें नहीं करता। तभी वहां ऋषि आ गए। Welcome, sir. He said to the king. तो ऋषि ने भी कहा उससे, जैसा कि उस चिड़िया ने कहा था कि सर आपका आश्रम में स्वागत है। Please come inside and make yourself comfortable. You look tired. Rest for a while. Then you can share my food. तो उसने कहा कृपया आप अंदर आइए और अपने आप को ऐसा महसूस कराइए कि जैसे आपकी घर में है, घर जैसा ही समझिए। आप थके हुए लगते हैं, आप थोड़ा सा रेस्ट कीजिए, फिर आप मैं जो खाना लाया हूँ उसे आप शेयर कर सकते हैं। The king told the story of the two birds and how each had behaved so differently, though they looked so alike. तो किंग ने ऋषि को पूरी कहानी बताई दोनों चिड़ियों की, कि दोनों ने कितना अलग बर्ताव किया और जबकि वो कितना सिमिलर दिखती हैं। The forest is full of surprises, he said. The forest is, मतलब उसने कहा कि ये जो जंगल है ये कितने अजूबों से भरा पड़ा है। The holy man smiled and said, "After all, one is known by the company one keeps." उसने कहा कि एक इंसान जाना जाता है उसकी कंपनी से, कंपनी मतलब उसकी संगति से जो वो रखता है। That bird has always heard the talk of robbers. He imitates them and talks about robbing people. He imitates them and talk about robbing people. तो उसने ऋषि ने कहा स्माइल करके कि
अब उसने तो चोरों की बातें सुनी। अब वो इमिटेट करता है ना, और टॉक अबाउट रॉबिंग, लोगों को चोरी करने की भावना रखता है। बाय द वे, इमिटेट्स का अर्थ होता है उन्हें किसी को फॉलो करना या फिर एज अ रोल मॉडल मानना। तो अभी आप समझ गए होंगे, ही इमिटेट्स देम मतलब वो उन्हें फॉलो करता है, उन्हीं के वो जैसे करते हैं वैसे उन्हीं की तरह करता है। और ये इसकी बात कर रहा है अब ही से। देखिए इसने क्या हुआ, इसमें ये वाला जो ही है, सॉरी, ये वाला जो ही है, ये वाला तो उनकी तरह है। ये वो वाला है जो कि मैं आपको बताता हूँ। वो ये वाला है जो कि रॉबर्ट्स की गुफा के आगे उतरा था, ये वाला ही। और जो अभी और ये वाला जो है, दिस वन, तो ये रिप्रेजेंट करता है इस वाले पक्षी को, क्योंकि ये ना ऋषि के आश्रम पे गिरा था, आपको याद होगा। और अगर नहीं है याद तो आप वापस से मेरी पुरानी वाली वीडियो देखिए, पार्ट 1 इसका। तो इसने कहा कि ये जो है ये उसे रिपीट करता है जो कि ये हमेशा सुनता है, ये मेरी बातें सुनता है, क्योंकि मैं लोगों का यहाँ पर सम्मान करता हूँ, उन्हें यहाँ पे वेलकम करता हूँ। तो ये मेरे को फॉलो करता है, ये मेरी बातों को रिपीट किया इसने अभी आपके सामने। He welcomes people to the ashram. ये लोगों का स्वागत करता है आश्रम में। Now come inside and rest. I'll tell you more about this place and this bird. तो उन्होंने कहा अब आप कृपया अंदर चलें, मैं आपको इस जंगल और इन पंछियों के बारे में और कुछ नई चीज़ें बताऊंगा। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।